will praise you and glorify your name. By the green, green pastures I will rest in you. You delivered me from shame. The Lord God reigns, let the earth rejoice. The heavens declare his praise. His throne is established forevermore, and therefore I'll proclaim. By the still, still waters I will praise you and glorify your name. By the green, green pastures I will rest in you. You delivered me from shame. Like a curtain, he rides on the wings of the wind. He weighs the mountains in a balance, and yet he knows my name. By the still, still waters I will praise you and glorify your name. By the green, green pastures I will rest in you. Whispers his love to me in the morning. He cares for every breath I take. He watches o'er my going and my coming. He loves me despite my mistakes. By the still, still waters I will praise you and glorify your name. By the green, green pastures I will rest. A very very warm welcome to everyone who's watching our broadcast today. आज हमारे कार्यक्रम को देखने वाले हर एक का हम अभिवादन करते हैं इस समय. We are so thrilled to be with you once again. एक और बार हम आपके साथ होने के लिए बहुत ही जिज्ञासा के साथ हैं. Continuing in the book of Hebrews. हम इब्रानियों की पत्री में आगे बढ़ेंगे. Chapter 11 and we finished verse 1 and we're getting into verse 2. 11वां अध्याय का पहले आयत को हम खत्म कर चुके हैं और दूसरे आयत में हम आ चुके हैं. We believe you are excited to live by faith in Jesus Christ. और हम विश्वास करते हैं कि आप यीशु मसीह में विश्वास करते हुए उसमें जीने के लिए बहुत चैप्टर इज अ हॉल ऑफ फेम. और पूरी तौर से हम देखते हैं कि उदाहरण के तौर पर कई ऐसे बातों को इस अध्याय में ऑल द फेमस पीपल इन द बाइबल और बहुत ही विख्यात लोगों के बारे में इस बाइबल में बताया गया वॉक बाय फेथ और सभी लोग विश्वास के द्वारा आगे बढ़े यहाँ पर बताया गया उन सभी को. एंड देन वी गो ऑन टू चैप्टर 12 वेयर वी आर गोइंग टू लुक एट जीसस हु इज मोर एंड मोर इंपॉर्टेंट देन इन चैप्टर 11. और 12वें अध्याय में हम देखने जा रहे हैं ऐसे एक व्यक्ति को जो यीशु मसीह है जो बाकी सभी व्यक्तियों से विख्यात है जो 11वें अध्याय में बताया गया. सो वी गोइंग टू लुक एट दिस चैप्टर. द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ दिस चैप्टर इज इट डज नॉट मेंशन द मिस्टेक्स ऑफ द प्रॉफिट्स एंड ऑल द एल्डर्स ऑफ द नेशन ऑफ इज़राइल. इसराइल देश के जितने भी भविष्यद्वक्ता या प्राचीन लोग थे उन किसी की गलतियों को इस अध्याय में नहीं बताया गया. Only the good things or the areas where they walk by faith only is mentioned here. भले बातों को और जहां कहीं विश्वास के साथ चले थे उन सभी बातों को यहां बताया. Even for us, यहां तक कि हमारे लिए the good thing is God is not recording our mistakes in heaven. ये है कि हमारी गलतियों को परमेश्वर वहां पर इस प्रकार अलग करके नहीं रखता. He is writing all the good things we are doing here. जो कुछ भले काम को हम करते हैं उन सभी को परमेश्वर वहां पर लिखता है. The book of remembrance opens up to say when we gather together and worship the Lord and think of him and talk about how good he is. और हमारे बारे में जो कुछ वहां पर लिखा गया उस पुस्तक के अंदर हम देखते हैं कि किस प्रकार हम परमेश्वर की आराधना करने के लिए इकट्ठे किए गए और अच्छे like और भले we saw काम in Hebrews chapter 8 and Hebrews chapter 10 that God does not remember our sins. जिस प्रकार इब्रानियों 8 और 10 में हमने देखा परमेश्वर हमारे पापों को कभी नहीं गिनता है. The beauty of the new covenant is जो नई वाचा की खूबी यही है कि the foundation of the new covenant is, या फिर नई वाचा के नींव इस प्रकार है God does not remember our sins. परमेश्वर हमारे पापों को याद नहीं करता and है. In Hebrews chapter 11, इब्रानियों 11वें अध्याय में we see that God does not remember the sins of these people who are mentioned in this chapter. इस अध्याय में बताए गए लोगों के किसी भी पाप को परमेश्वर इस प्रकार याद नहीं करता. See how they lived by faith. केवल विश्वास के साथ किस प्रकार वो रहे थे. Because faith pleases God. क्योंकि विश्वास ही परमेश्वर को प्रसन्न करता है. What is pleasing in the sight of God, God has recorded in Hebrews chapter 11 for us. जो कुछ परमेश्वर के सम्मुख में प्रसन्न करता है उन्हीं सभी बातों को इब्रानियों 11वें अध्याय में बताया गया. This is our example how we can also walk by faith and please God when we do.
ये हमें उदाहरण देता है कि किस प्रकार हम परमेश्वर के सम्मुख में उसको प्रसन्न करते हुए अपने जीवन को व्यतीत कर सकते हैं। So in verse 2, दूसरे आयत में इस प्रकार कहती है, it says for by it, that is by faith, क्योंकि इसी से, उसका मतलब ये विश्वास, the elders obtained a good report, प्राचीनों की अच्छी गवाही दी गई। So what are all that good report we're going to see today? आज हम देखेंगे किस प्रकार उस अच्छी गवाही क्या है। Very detailed chapter. We will try our best to keep it as short as possible, but we will go into some of the stories. और कुछ ऐसे कहानियों की ओर जाएंगे, यहाँ तक क्योंकि लंबी है, मगर उसको सीमित करके हम उसमें से कुछ सीखना चाहेंगे आज के ये दिन में। We saw from Hebrews chapter 11 verse 1 how faith is something divine and it's not something that we can produce on our own. इब्रानियों 11 के 1 में हमने देखा था कि विश्वास एक ऐसी चीज है जो ईश्वरीय है, कभी अपने आप में हम उसको तैयार नहीं कर सकते। यहाँ तीसरे आयत में कहती है, he talks about how through faith God created the world. वो कहता है कि किस प्रकार विश्वास के द्वारा परमेश्वर ने जगत की सृष्टि की। How he used his word, he spoke words and God created the universe with his word. किस प्रकार उस वचन को इस्तेमाल किया, जहाँ की हम देखते हैं कि वचन को उसने कहा और जगत की सृष्टि हुई। God is a God of faith. परमेश्वर विश्वास का परमेश्वर है। That faith is transferred to us when we believe in Jesus. और जब हम यीशु पर विश्वास करते हैं, वही विश्वास हमारे अंदर में परिवर्तित होता है। When we speak words of faith, God is waiting to bring it to pass in our life. जब हम विश्वास से उस वचन को कहते हैं, परमेश्वर तैयार होता है वो वचन हमारे जीवन में पूरी होने के लिए। So verse 3 says, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God. विश्वास से हम जानते हैं कि सारी सृष्टि की रचना परमेश्वर के वचन के द्वारा हुई है। So that the things which are seen were not made of things which do appear. पर यह नहीं कि जो कुछ देखने में आता है वह देखी हुई वस्तुओं से बना हो। Unseen hand of God working when we speak words of faith. जब विश्वास से हम कहते हैं जो अंधे की बात, परमेश्वर हमारे लिए कार्य करता है। Just like God said, let there be light and there was. और जिस प्रकार कहा गया कि परमेश्वर वहाँ पर ज्योति हो और वहाँ पर ज्योति आ गई। The moment God said, let there be light. जिस क्षण परमेश्वर ने कहा ज्योति आ जा, there was light. वहाँ पर ज्योति आ गई। So that is words that carry faith going and bringing to pass what is said in faith. और जो कुछ वहां पर हम देखते हैं कि वचन विश्वास के द्वारा कहा गया और उस विश्वास के द्वारा वो वचन वहां पर पूरा होता है। God created the universe with things which we cannot see. और परमेश्वर ने जगत की सृष्टि की गई और जिस प्रकार हम उसे देखते हैं, पहचान नहीं पाते। Unseen hand of God. अंधे की परमेश्वर के हाथ को वहां देखते हैं। यहां तक कि आज भी वो कार्य करता है। The Bible tells us. परमेश्वर का वचन कहता है। Let's turn to that portion in 2 Corinthians. और दूसरे कुरिन्थियों की ओर हम जाएं। Verse 18 of chapter 4. और चौथा अध्याय, उसका 18वां पद। While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं, परंतु अंधे की वस्तुओं को देखते रहते हैं। For the things which are seen are temporal. क्योंकि देखी हुई वस्तुएं थोड़े ही दिन की होती हैं। But the things which are not seen are eternal. परंतु अंधे की वस्तुएं सदा बनी रहती हैं। We can see the sun. हम सूर्य को देख सकते हैं। We can see the moon. हम चांद को देख सकते हैं। We can see the earth. और हम इस पृथ्वी को देख सकते हैं। We can see the oceans. और हम समुद्र को देख सकते हैं। We can see the heavens. हम स्वर्ग को देख सकते हैं। But what created those things are really the unseen word of God. और जो कुछ उसे सृष्टि किया गया है वो है परमेश्वर की अनदेखी शब्द। And all what we see will pass away, but that which cannot be seen is eternal and it remains in heaven forever. और जो कुछ हम देखते हैं वो बीत जाएगी, मगर जो हम देखते नहीं वो सदा के लिए स्वर्ग में बना रहेगा। So we must also focus on that which is eternal. तो हम भी केंद्रित करने पाए उस अनंत बातों को। Eternal is the word of God. और जो अनंत है, जो परमेश्वर का वचन। Jesus said, heaven and earth will pass away, but my word is going to remain forever and ever. यीशु मसीह ने कहा, आकाश और पृथ्वी बदल जाएगी, मगर मेरा वचन सदा के लिए बना रहेगा। So we need to give importance to this word. इस वचन को हम महत्व देने पाए। Because this is the voice of God speaking to us. क्योंकि ये वो आवाज है परमेश्वर का जो हमसे बातें करता है। This is the will of God speaking to us. ये परमेश्वर की इच्छा है जो हमसे बातें करता है। If we know to exalt the word of God above every situation in our life. अगर हम जानते हैं वचन को किस प्रकार थामे रखना है हमारी परिस्थिति की विपरीत में होकर। We will see God working in our life supernaturally. तो हम देख सकते हैं कि परमेश्वर किस प्रकार अलौकिक तौर पर हमारे जीवन में कार्य करता है। We can see God at any time.
कभी भी हम परमेश्वर को देख नहीं सकते। But we can see his work in our life. मगर परमेश्वर के कार्य को हम अपने जीवन में देख सकते हैं। That he's alive in us can be seen by people. जिस प्रकार वो जीवित है हम में अन्य व्यक्तियों के द्वारा देखा जा सकता है। Miracles are happening in our life and the devil is defeated in our life can be seen by us and people around us. चमत्कार हमारे जीवन में होते हुए और शैतान पराजित होते हुए हम देख सकते हैं और हमारे चारों ओर रहने वाले लोग देख सकते हैं। The unseen life of God flowing in and through us. अंधे की बातें जो परमेश्वर का है हम में और हमारे चारों ओर प्रभाव करती हैं। And when we speak the word believing. और हम विश्वास के साथ वचन को कहते हैं। Then God's word is coming to pass in our life. तब परमेश्वर का वचन हमारे जीवन में पूरा होता है लगातार। Let's continue. आइए हम आगे बढ़े। From verse 4 we see the people who are mentioned here who walked by faith. और चौथे आय से हम देख सकते हैं विश्वास के साथ उन व्यक्तियों के नाम बताए गए हैं। They are looking at God who is unseen and living for God and doing things that please God. और वो अंधे की परमेश्वर को देखते हैं और उनके जीवन में परमेश्वर को कार्य करते हुए देखते हैं जिस प्रकार वो प्रसन्न करते हैं। Talking about Abel, there's no mention of Adam and Eve, his parents. और हाबिल के बारे में बताया गया मगर उनके माता पिता आदम और हव्वा के बारे में नहीं बताया गया। Starting from Abel, by faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain his brother, by which he obtained witness that he was righteous. विश्वास ही से हाबिल ने कैन से उत्तम बलिदान परमेश्वर के लिए चढ़ाया और उसी के द्वारा उसके धर्मी होने की गवाही भी दी गई, क्योंकि परमेश्वर ने उसके भेंटों के विषय में गवाही दी और उसी के द्वारा वह मरने पर भी अब तक भी बातें करता है। God testifying of his gifts and by it he being dead yet speaketh. परमेश्वर उसके बेटों के विषय में इस प्रकार उसके मरने के बाद भी वो Now, इस प्रकार बातें करता है। Offering that Abel offered. और जो हाबिल ने भेंट को चढ़ाया। Now offering is a very very important part of a Christian's life. मसीही एक व्यक्ति के जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। First of all, we need to remember, God is the one who did the first sacrifice when he found Adam and Eve hiding from him after sinning. पहली बात याद रखें, परमेश्वर है वो व्यक्ति जो बलिदान किया जब आदम और हव्वा अपनी गलती को कारण अपने आप को छुपा रहे थे। Hiding themselves from God and they covered themselves with fig leaves. और इस प्रकार अंजीर के पेड़ से अपने आप को ढक लिए और परमेश्वर से दूर थे वो। And they were frightened of God. और वो परमेश्वर से डरे हुए थे। Because they had committed sin. क्योंकि उन्होंने पाप किया था। Did what God told them not to do. उन्होंने उस कार्य को किया जिसको परमेश्वर ने कहा था What मत did करना। God do then? तब परमेश्वर ने क्या किया? He killed an animal. उसने एक जानवर को मार We believe डाला। It was a lamb. हम विश्वास करते हैं कि वो एक मेमना थी। Because it was a shadow of what was going to happen when Jesus came as the Lamb of God. उसी को दिखा रहा था जिस प्रकार यीशु मसीह बाद में वो परमेश्वर के मेमने के तौर पर आया था। And he skinned an animal and covered them with the covering of the animal. उस जानवर को मार के उस जानवर के चमड़े से उनको ढक दिया था। And to do that, he had to kill the animal. उस कार्य को करने के लिए जरूरत थी कि वो जानवर को मार डाले। Blood had to be shed. लहू का बहना बहुत जरूरी था। There was an offering there actually. सच में वहाँ देखें तो एक भेंट थी वहाँ पर बलिदान। You see that throughout the Old Testament. हम देख सकते हैं पूरी पुराने नियम में इस प्रकार बताया गया। Every time you will see, even when we are going through the Hall of Fame, we see each person had offered to God an offering. हर वक्त हम देखते हैं कि इस आयत में भी जिस प्रकार जब कभी वो लोग आगे बढ़ते गए वहाँ सब बलिदान करते हुए हम देखते हैं परमेश्वर को। Here is Abel, he brings an offering to God. और यहाँ पर हाबिल परमेश्वर के सम्मुख में एक बलिदान को ले आता है। He was coming to God saying, I am sinful, please forgive me, I humble myself, I call for mercy and I'm bringing this offering to you. और वो आकर इस प्रकार कहता है, मैं एक पापी हूँ, मैं अपने आप को दीन करता हूँ, इस बलिदान को मैं आपके सम्मुख में ले आया हूँ दीनता के साथ। He came with a humble heart to God. और एक दीन हृदय के साथ परमेश्वर के सम्मुख में वो आया। He came with a right attitude to God. और वो सच्चे ऋतिक के तौर पर परमेश्वर के सम्मुख में आया। He had seen his parents offering sacrifices before because God had offered himself a sacrifice before them. और वो देखा था कि उसके माता पिता किस प्रकार बलिदान करते हैं, जिस प्रकार उन्हें दिखाया गया था परमेश्वर खुद बलिदान किया। Abel brought with a right attitude to God. By faith he brought it to God.
और हम देखते हैं कि सही रीति से उस परमेश्वर के सम्मुख में एक बलिदान को ले आया जिस प्रकार लाना था और परमेश्वर ने उस बलिदान को स्वीकार किया। उसके बलिदान से परमेश्वर प्रसन्न हुआ। परमेश्वर ने उसके बलिदान को स्वीकार किया। हम विश्वास करते हैं कि स्वर्ग से वो आग उतर कर उस बलिदान को इस प्रकार ग्रहण किया जिस प्रकार किया जाता था आगे जिस प्रकार they knew that God received that sacrifice. उसी तरह वो जानते थे कि परमेश्वर उनके बलिदान को स्वीकार किया और वो उससे प्रसन्न हुआ उस बलिदान से। But his brother Cain, मगर कैन को उसका जो भाई था, not bring the offering with the right attitude. और सही रीति से वो उस बलिदान को नहीं ले आया परमेश्वर के सम्मुख में। He brought an offering which from which God had cursed the ground. और उसने उस भेंट को ले आया जो बलिदान के तौर पर जिसको श्राप दिया था उस भूमि को परमेश्वर ने। He brought blood which is not cursed. और हाबिल ने उस लहू को ले आया जिसको परमेश्वर ने श्राप नहीं दिया था। But the ground was cursed and the fruit of the ground was cursed and A and Cain brought an offering from which that was cursed, from that which was cursed. लेकिन हम देखते हैं परमेश्वर ने भूमि को श्राप दिया और उस भूमि के फल को हम देखते हैं कैन बलिदान के तौर पर ले आया। And God did not receive his offering. और परमेश्वर ने उसके बलिदान को स्वीकार नहीं किया। Cain became so angry. और कैन बहुत ही क्रोधित हो गया। That he murdered his brother Abel. यहाँ तक कि उसके खुद भाई हाबिल को वो मार डाला। When that happened? और जब वो बात घटी। There is something very important for us to know from this verse. एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात हम समझने पाए इस आयत से यहाँ पर बताई गई। He had shed his brother's blood on the ground. और उसने अपने भाई के लहू को उस भूमि पर गिरा दिया। God is asking Cain. और परमेश्वर कैन से पूछता है। Where is your brother? तेरा भाई कहाँ है? And Cain replied, Am I my brother's keeper? और इस प्रकार कहता है कैन, क्या मैं अपने भाई का रखवाला हूँ? Why should I take care of him? क्यों मैं उसका रखवाली करूं? Why should I know where he is? मैं क्यों जानूं कि वो कहाँ पर है? He was hiding his sin. सचमुच वो अपने पाप को छुपा रहा था। He had murdered his brother because his heart was not right when he brought an offering to God. उसने अपने भाई का खून किया था क्योंकि जब वो परमेश्वर के सम्मुख में भेंट को ले आया उसका हृदय ठीक नहीं था। So many people are there who don't bring to God an offering with the right attitude. और कई ऐसे लोग हैं जो परमेश्वर के सम्मुख में बलिदान ले आते हैं सही रीति से नहीं। Or with a grudging heart. या फिर कुड़कुड़ाते हुए या फिर जरूरत के अनुसार वो भेंट को चढ़ाते हैं। They don't bring themselves first as an offering. They bring some money as offering to God. कभी भी वो अपने आप को बलिदान के तौर पर नहीं ले आते मगर उनके धन को बलिदान करते हैं। परमेश्वर उस प्रकार के बलिदान से प्रसन्न नहीं होता है। ऑफरिंग बिकॉज गॉड ऑफर्ड हिज सन इन आवर प्लेस। हम उस प्रकार बलिदान करते हैं क्योंकि परमेश्वर अपने पुत्र हमारे स्थान पर बलिदान किया था। ऑफरिंग्स वी आर ब्रिंगिंग इवन आवरसेल्व्स एज अ लिविंग सैक्रिफाइस टू गॉड बिकॉज़ We love him. हम इस प्रकार बलिदान को ले आते हैं अपने आप को एक जीवित बलिदान के तौर पर क्योंकि हम उससे प्रेम करते हैं। If our offerings are not motivated by love, अगर हमारा बलिदान उस प्रेम की ओर से प्रेरणा नहीं प्राप्त करती है तो God is not going to receive that offering. परमेश्वर उस बलिदान को स्वीकार नहीं करेगा। Your offerings are not going to be multiplied and it won't come back to you as a blessing. कभी भी हमारा बलिदान दुगना होकर वापस आशीष के तौर पर हमारे जीवन में कभी नहीं आएगा। But the secret is here. मगर गुप्त बात यहाँ पर ये बात When है। Abel was murdered, जब हाबिल का खून किया गया था, God spoke to Cain. परमेश्वर ने कैन से बातें किया। The blood that you shed of Abel is still speaking to me. और जो खून तूने उस हाबिल का गिराया वो From आज भी मुझसे बातें कर it रहा is speaking है। To me. उस भूमि से मुझसे बातें कर the रहा blood है। Of Abel was speaking vengeance. और हाबिल के खून इस प्रकार उस बदले के बारे में कह रही थी मुझसे। God, I want vengeance over my brother because he killed me. मैं अपने भाई का बदला लेना चाहता हूँ क्योंकि उसने मुझे मार डाला। You who see everything. परमेश्वर तू वो है जो सब कुछ There देखता is nothing है। Hidden from you. आपसे कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। This injustice has happened to me. अन्याय इस प्रकार मेरे साथ घटी है। I want justice in this area. इस भाग में मैं न्याय चाहता हूँ। So God was speaking to Cain and saying, The blood of Abel, which has the life of Abel, is speaking in my ears.
इसलिए परमेश्वर कैन से कहता है, जो हाबिल का खून बहाया गया जिसमें वो जीवन है, वो मुझसे बातें कर रही है। इस प्रकार एनीथिंग फ्रॉम गॉड, आप परमेश्वर से कुछ भी छुपा नहीं सकते। परमेश्वर सब कुछ जानता है। ही इज मर्सीफुल, इवन टू कैन ही वाज मर्सीफुल। यहां तक कि कैन से भी वो करुणामय परमेश्वर था। Even if you read that story in the book of Genesis, you will see that God was even merciful to Cain also. अगर उत्पत्ति में उस कहानी को पढ़ते हैं, तो वहाँ पर भी हम देख सकते हैं परमेश्वर करुणा दिखाता है कैन की ओर। But the beauty of it is for today for us. What is the beauty of the blood that speaks? मगर खूबसूरत वो बात है जो आज हमसे बातें करता है, वो खून आज भी बातें करती है। Jesus' blood, which is sprinkled on the mercy seat, is speaking on our behalf. और यीशु मसीह का लहू वहाँ पर छिड़का गया, जो आज भी हमारे स्थान में हमारे लिए बातें करता है। The one who did no sin, जो कभी पाप नहीं जानता था। The one who was crucified unjustly, और अन्याय के तौर पर वहाँ पर क्रूस पर चढ़ाया गया था। His blood is speaking on our behalf. उसका खून आज भी हमारे स्थान पर बातें करता है। What is it speaking? क्या बातें वो कर रहा है आज? Forgiveness. माफ करने के लिए, मर्सी, करुणा के लिए, ग्रेस, अनुग्रह, ग्लोरी, महिमा के लिए, ऑल द ब्लेसिंग्स दैट जीसस हैज, ही वांट्स टू गिव टू यू एंड जो कुछ आशीष यीशु मसीह का है, वो सब कुछ हमें वो देना चाहता है। व्हेन वी रिमेंबर, जब हम उसको याद करते हैं, ब्लड ऑफ जीसस इज स्प्रिंकल्ड ऑन द मर्सी सीट, यीशु मसीह का लहू उस मिलाप वाले तंबू पर छिड़का गया है। Jesus is interceding for me. और आज भी यीशु मेरे लिए बिचवाई कर रहा है। He is my high priest. वो मेरा महायाजक है। He is my advocate. और वो मेरे बीच में खड़ा हुआ एक mediator of the new covenant. और नई वाचा का मध्यस्थ वही है। The good things in the new covenant are coming to me. और नई बातें जो नई वाचा में हैं, वो मेरी ओर आ रही हैं। You are excited like this about the blood of Jesus. अगर यीशु मसीह के लहू के ओर से इस प्रकार अपने आप को आगे बढ़ाते हैं, benefits of the blood that was shed for you. और हम देख सकते हैं उस फायदे को जो यीशु मसीह के लहू के द्वारा बहाया गया। Life of Jesus is in that blood and it is sprinkled on the mercy seat for you and me. यीशु मसीह का जीवन उस लहू में है और वो उस मिलाप वाले तंबू में छिड़का गया है आपके लिए और मेरे लिए। If we have faith in that blood, अगर हम विश्वास करते हैं उस लहू पर, I want to tell you, you are an overcomer to no matter what problems that come your way. मैं कहना चाहती हूँ कि आप एक जयवंत होंगे जो कुछ समस्या आपके ओर में आने पाए। Because Revelation 12:11 says we will overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony. क्योंकि प्रकाशित वाक्य 12 के 11 में कहता है कि यीशु मसीह के लहू के द्वारा, उस मेमने के लहू के द्वारा हम जयवंत होंगे, जिस प्रकार हमारी ओर कहा गया। Your problem, चाहे कोई भी समस्या क्यों ना हो, having a big mountain standing before you. हो सकता है आपके समान समस्या एक पहाड़ के तौर पर आपके सामने हो। Going through a physical problem which is horrible. या फिर आपके शारीरिक तौर पर बहुत ही गंभीर अवस्था में आप होंगे। Going through a financial problem. हो सकता है आपके जीवन में आर्थिक समस्या होगी। Depressed and upset about something. या फिर कुछ बात के लिए आप निरुत्साहित होंगे। Maybe a storm raging in your house and in your heart. हो सकता है आपके हृदय में, आपके घर में एक बहुत बड़ी तूफान चल रही होगी। Don't worry about it. आप उसके बारे में चिंतित ना हो। Turn your eyes over to Jesus. अपनी आंखें यीशु की ओर लगाएं। Look at the blood that is shed for you. और उस लहू की ओर देखें जो आपके लिए बहाया गया। Speaking on your behalf. आपके स्थान में वो लहू आपके लिए बातें कर रहा है। If you receive it, अगर आप ग्रहण करते हैं तो, you say, Lord, your blood is speaking on my behalf. और आप कहें कि तेरा लहू मेरे स्थान में बातें कर रही है। My faith in the blood that was shed for me. और मैं चुनता हूँ वो विश्वास को जो लहू तूने बहाया मेरे लिए। Remembering that offering that Jesus made on my behalf. और वो बलिदान को याद करता हूँ जो मेरे स्थान में यीशु ने बहाया। You are my burnt offering, Lord. और मैं उस बलिदान को तेरे, जिस प्रकार तूने मेरे खाया है, willing to die for me. और तैयार हूँ मेरे लिए मरने के लिए। Alive for me today. और आज भी तू मेरे लिए जीवित है प्रभु। Praying for me today. और आज भी तू मेरे लिए प्रार्थना कर रहा है। God always hears your prayers. और परमेश्वर हर वक्त आपकी प्रार्थना को याद करता है। When I magnify the prayer of Jesus in my life. और जब मैं उस प्रार्थना को याद करते उठाती हूँ मेरे जीवन में, I see the devil defeated in my life. और मैं देखती हूँ कि शैतान पराजित होता है मेरे जीवन में। We are running out of time. और समय से हम आगे गुजर रहे हैं। So we're going to pray for you. आइए हम प्रार्थना के लिए आपके लिए। You put your faith in the offering that Jesus made of himself. और जिस प्रकार आप उस विश्वास करते हैं, उसके लिए हम आपके लिए प्रार्थना करते हैं। I offer myself to you, my spirit, my soul, my body to you. और जिस प्रकार आप प्रार्थना करें, मैं अपने प्राण, शरीर, आत्मा को तेरे हाथों में देता हूँ। I believe I'm a sinner, Lord. Forgive my sin. और मैं विश्वास करता हूँ कि मैं पापी हूँ, मेरे पाप को क्षमा कर। Come into my heart, Lord Jesus. मेरे हृदय में तू आ जा यीशु मसीह। I believe in your sacrifice for me. और इस प्रकार बलिदान ठहरे, जिस प्रकार ठहराया गया। I believe in the shed blood that is speaking on my behalf from the mercy seat for me. और जिस प्रकार उस करुणा में मन से, जिस प्रकार तेरे लहू के द्वारा जिस बातों को कह रहा है, devil will be defeated and you will overcome every problem.
शैतान पराजित होंगे और हर एक समस्या के ऊपर आप जयवंत होंगे। आइए प्रार्थना करें। Father, we come into your presence in Jesus' name. पिता हम आते हैं यीशु मसीह के नाम। Humbling ourselves. हम अपने आप को दीन करते हुए। Receiving the offering of Jesus. और उसको ग्रहण करते हुए जो यीशु मसीह का बलिदान। Receiving the words that Jesus is speaking right now from the mercy seat. और उस करुणामय स्थान से जिस प्रकार अभी यीशु मसीह मेरे लिए बातें कर रहा है। Honor the blood of Jesus. प्रभु हम उसका सम्मान करते हैं उस यीशु मसीह का लहू। We want to magnify the position that Jesus is in, that he's a high priest. और जिस प्रकार उस स्थान को हम ऊंचा उठाना चाहते हैं जिस प्रकार वो महायाजक है हमारे जीवन में। For everyone who's going through a bad time right now. हर व्यक्ति के लिए हम प्रार्थना करते हैं जो बुरे अवस्था से आगे गुजर रहे हैं। They are facing. अगर कोई भी तूफान वो सामना कर रहे हैं Lord Jesus, we will overcome because of the blood that is shed on the mercy seat on our behalf. हम विश्वास करते हैं कि हम जयवंत होंगे जिस प्रकार वहां पर उस लहू को छिड़का गया था जो मिलाप वाले तंबू में। Lord, we know Abel's blood was speaking for vengeance. हम याद करते हैं प्रभु उस हाबिल का खून जिस प्रकार बदले के लिए प्रार्थना करता है। God is speaking forgiveness and mercy and grace and glory and victory and the power of the Holy Spirit. और तेरा लहू जिस प्रकार माफी और उस अनुग्रह दया और महिमा और इस प्रकार उसकी आशों के बारे में बातें करती है। Today we receive the victory of the Lord. आज हम स्वीकार करते हैं यीशु मसीह के जय को। यीशु मसीह के नाम। Proclaim the devil defeated over everyone who's listening to this broadcast. और हम घोषणा करते हैं कि शैतान पराजित हो गया जो कोई इस कार्यक्रम को देख रहा है। Thank you, Father, for this victory. धन्यवाद देते हैं पिता इस विजय के। Receive it in Jesus name. यीशु मसीह के नाम में हम स्वीकार करते हैं। Rejoice in it in Jesus name. हम आनंदित होते हैं यीशु मसीह के नाम में। Amen. Amen. We ask you to walk by faith. हम मांगते हैं कि आप विश्वास के साथ आगे चलें। We meet till we meet you. Rejoice in Christ. जब तक हम फिर से मिले तब तक आप आनंदित रहिए। God bless you. परमेश्वर आशीष दे। Rejoice, Christ is in you, the hope of glory in our hearts. He lives, His breath is in you. Arise, a mighty army. We arise. Though we are weak, His grace is everything we need. Made of clay. So that the glory goes to Him. Rejoice, Christ is in you, the hope of glory in our hearts. He lives, His breath is in you. Arise, a mighty army. We arise. Rejoice, Christ is in you, the hope of glory in our hearts.